बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है। बच्चा खांसी से इतना परेशान है कि ना बच्चा रात में आपका सो पा रहा है। रात में बच्चे को ज़्यादा खांसी आने लगती है और दिन भर भी बच्चा खांसता है। सीना बहुत ज़्यादा जकड़ गया है बच्चे का, घर-घर की आवाज़ आती है। अगर ये सभी परेशानी है तो आज एक ऐसा घरेलू नुस्खा लाई हूँ जिसको अगर आप अपने बच्चे को देंगी तो बहुत जल्दी आराम मिलेगा और ये नुस्खा आप 1 साल से ऊपर के बच्चे को दे सकती हैं। चलिए हम देखते हैं कि इसको कैसे बनाना है और किस तरह से आपको अपने बच्चे को देना है। इसके लिए हम दालचीनी की लकड़ी के 2 टुकड़े लेंगे। दालचीनी की लकड़ी बहुत फ़ायदेमंद होती है खांसी के लिए क्योंकि ये काफ़ी गर्म होती है। इसको तवे पे हमें धीमी आंच पे भून लेना है थोड़ी देर के लिए। और दालचीनी की लकड़ी को छोटे-छोटे पीस में तोड़ने के बाद इसका अच्छा सा पाउडर बना लेना है मिक्सर जार में डालकर। दालचीनी की लकड़ी बहुत फ़ायदा करेगी खाँसी में ख़ास करके, इससे जमा हुआ कफ धीरे-धीरे बाहर निकलने लगता है। दूसरी चीज़ जो हम लेंगे वो है शहद, 1 चम्मच शहद हमको यहाँ पे लेना है। शहद में एंटोमाइक्रोबियल गुण होते हैं, जो सर्दी और ज़ुकाम से, खाँसी से लड़ने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। इससे बच्चे की जो कफ बहुत ज़्यादा जम गया है, जो सीने में घर-घर की आवाज़ हो रही है, तो इसको देने से धीरे-धीरे कफ पिघलने लगेगा और बच्चे की जो खाँसी बहुत ज़्यादा जकड़न वाली है, वो धीरे-धीरे सही होने लगेगी। उसके बाद यहाँ पे हम 2 चुटकी काला नमक डालेंगे। काला नमक और दालचीनी का पाउडर और ये शहद, इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छा-सा एक पेस्ट बनाना है। इसको आप 1 साल से ऊपर के बच्चे को दे सकते हैं। ये तीनों चीज़ें जब मिक्स हो जाएँगी, उसके बाद जब बच्चे को दी जाएँगी, तो इससे बच्चे का जो कफ़ है, बहुत ज़्यादा जम गया है, जैसे ही आप इसको देंगी, तो बच्चे के गले में हल्का-सा हो सकता है लगे, लेकिन उसी से धीरे-धीरे कफ पिघलने लगेगा और चाहे बच्चे को उल्टी हो जाए या बच्चे को पॉटी के ज़रिए धीरे-धीरे ये कफ बाहर आ जाएगा, जकड़न कम होने लगेगी। आइए अब देखते हैं इसको कैसे देना है आपको अपने बच्चे को। तो बच्चा अगर 1 साल से ऊपर का है, तो आपको इस तरह से उँगली से ही चटाना है। आप चाहे स्पून में 1 चुटकी से 2 चुटकी आप ले लीजिए, इस तरह से आप 2 बार लगाइए स्पून में और आप बच्चे को चटाइए। 1 साल का बच्चा है तो सिर्फ़ 1 बार और अगर 1.5 साल से ऊपर का बच्चा है तो आप इस तरह से 2 चुटकी उसको चटा सकते हैं। अगर 2 साल से ऊपर का बच्चा है, 2 साल से 3 साल तक के बच्चे को आप इसी तरह से 2 से 3 चुटकी चटा सकते हैं। इसको आप दिन में 2 बार दे सकते हैं और अगर बच्चा 4 साल से ऊपर का है तो आप 4 साल से 6 साल के बच्चे को आप इस तरह से 1 चम्मच दे सकते हैं। आप चम्मच देख लीजिए, ये बहुत छोटा चम्मच है, अगर बड़ा चम्मच हो तो आप 1/4 चम्मच ही बच्चे को दीजिएगा। ये चम्मच बहुत छोटा वाला चम्मच है। इसको आप सुबह और शाम 1 दिन में 2 बार दे सकते हैं।